हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब। वेलकम बैक माय न्यू वीडियो। तो गाइस आज की वीडियो हम ड्रोन को फ्लाई करने वाले हैं एटीट्यूड होल्ड मोड में। तो चलिए फटाफट से हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एटीट्यूड मोड होंगे, ठीक है। तो फटाफट से चलिए हम ड्रोन को आर्म करते हैं। तो आर्म करने के लिए हमें सबसे पहले ड्रोन का जो नीचे वाला बटन है इसको नीचे करना है। तो गाइस चलिए हम फटाफट से ड्रोन को उड़ाते हैं। भाई साहब दुआ करता हूँ।